So here today in this video, the digestion and absorption chapter ka part 2, and here we are discussing from the point where we left yesterday. Yesterday we talked about stomach, and we also talked that stomach se small intestine ka jo connection hai, that will be done with the help of pyloric sphincter. Okay, and pyloric sphincter will guard the opening of the stomach into the small intestine. Okay, so today our discussion is related to the small intestine, then we will discuss large intestine and let's see what comes ahead. So in the small intestine, I have given first some information. Okay, this is completely informational point of view. Small intestine is considered to be the longest part of alimentary canal, that has been written over here, which is around 20 feet long. Okay, it is distinguished into three regions, three parts hai. So pyloric sphincter ke baad, the region that will come, the region of the small intestine which will start, that is duodenum. Okay, so duodenum is connected with that pyloric sphincter. So pyloric sphincter, whenever it will open, any content coming out through that sphincter will fall into the duodenum, then jejunum, then ileum. After ileum, large intestine will start. Okay, so duodenum uska length, jejunum उसका length, ileum उसका length, ये सब दिया हुआ है. Ileum is the helicoid and the longest portion. Okay, so here you will have to know about, like, suppose for example I am saying this is a small intestine. Suppose this is your small intestine, is not it? Now if this is a small intestine, then this can be considered as the lumen, the inner part of the small intestine. If I This can be considered as the wall of small intestine, is not it? Wall, it's a kind of a pipe, inside it is the lumen. If I zoom in this wall to see what this wall is made up of, what I will see, okay, ये हम लोग broadly बाद में भी discuss करेंगे, अभी बस एक idea के लिए, क्योंकि कुछ points यहाँ पे मुझे बताना है. Okay, so what we will see there will be a outermost layer, okay, and this outermost layer that you are seeing over here is called as serosa. Then we will see there will be another layer. This layer is called as muscularis layer. So here we will have some smooth muscles present. And what kind of smooth muscle? Circular muscle CM plus longitudinal muscle LM. Both will be present here. Okay, circular muscle as well as longitudinal muscle. Then we will find another layer which is called as submucosa, and then there will be another layer which is called as mucosa. Okay, now this is the one layer that I have drawn. You can say isko maine yahan pe aise karke draw kiya, zoom kiya, theek hai, isko maine zoom kiya. तो जूम करने पे ये जो लेयर है उस लेयर का मुझे ऐसा दिखाई देगा, यहाँ पे होगा द ल्यूमेन, एंड अगेन देयर विल बी फोर लेयर्स डिपिक्टिंग दिस. दैट मींस, ठीक है, द स्मॉल इंटेस्टाइन का जो वॉल है, द वॉल है इज मेड अप ऑफ फोर लेयर्स. ओके, द वॉल इज मेड अप ऑफ फोर लेयर्स. लेट मी मेक लाइक दिस. ठीक है, तो ये हो गया, ये हो जाएगा फिर से म्यूकोसा, ये हो जाएगा सब म्यूकोसा, ये हो जाएगा मस्कुलरिस लेयर, ये हो जाएगा सेरोसा. सो आई होप यू आर गेटिंग इट व्हाट एवर आई एम सेइंग. तो यहाँ पे हम लोग को क्या क्या जानना है. पहला पॉइंट, बहुत सारा पॉइंट यहाँ पे हम लोग अभी डिस्कस करेंगे. पहला पॉइंट जो जानना है वो ये है, द म्यूकोसा, द इनर मोस्ट लाइनिंग ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन द इज नॉट डज नॉट लुक्स लाइक दिस. द इनर मोस्ट लेयर ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन, द म्यूकोसा लेयर लुक्स लाइक दिस. दैट मीन्स द म्यूकोसा लेयर हैज मेनी फोल्ड्स, इट हैज मेनी फोल्ड्स प्रेजेंट. Okay, the mucosa layer has many folds present, or you can say the mucosa layer is a folded layer. ये जो fold यहाँ पे हम लोग को दिखाई दे रहा है, what are these folds called? These folds are called as folds of Capering. Okay, or you can also call it as plicae circularis. Okay, this folds can be also called as plicae circularis, or you can also call it as valvuli coniventis.
Okay, these are the alternate names of the folds which we can see in the mucosa layer of small intestine. Okay, अच्छा तुम लोग ये ऊपर का इंफॉर्मेशन वीडियो पॉज करके लिख लो, क्योंकि मैं अभी ये मिटा दूंगा, क्योंकि मुझे अभी ये स्मॉल इंटेस्टाइन का और भी बहुत सारा चीज डिस्कस करना है. तो हम लोग क्या देखेंगे, ये जो फोल्ड्स है, फोल्ड्स का नाम क्या है, दैट वी नो नाउ. व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस फोल्ड, व्हाई दिस फोल्ड्स आर प्रेजेंट लाइक दिस. दिस फोल्ड्स आर प्रेजेंट लाइक दिस इन ऑर्डर टू बियर सम सेल्स, इन ऑर्डर टू बियर सम सेल्स व्हिच विल लुक लाइक दिस. एंड द सेल्स कम्स आउट जनरली फ्रॉम द एपिकल, द प्रोजेक्टेड पार्ट ऑफ द फोल्ड्स, सो दैट दिस सेल कैन रीच to the deepest portion of the lumen, or it can come or it can reach to the center part of the lumen, so that ye absorb zyada kar paye. Ye kya hai, ye jo cell maine yahan pe draw kiya hai, we know about this cell. What is this cell? This cell is none other than brush bordered columnar cell, which is also called as intestinal absorptive cell, or you can also call it as enterocytes. These are the alternate name of this cell. So these are the cell which does what? These are the cell which is responsible for absorption. So these are the absorptive cells. ये जो absorptive cell है, ये absorptive cell, ठीक है, ऐसे present है, which comes out from the apical portion of the folds. Okay? Now ये जो depression है, folds का जो ये depression है, ये fold का depression में we are going to see here there is present some glands. What are these glands? ये gland क्या है? This gland is a multicellular gland, ठीक है, which is situated on the mucosa layer. और ये multicellular gland का नाम क्या है? ये multicellular gland का नाम है crypts of Leverkusen. ठीक है, एंड बिकॉज ये मल्टीसेलुलर ग्लैंड है, ठीक है, और इस ग्लैंड का नाम है क्रिप्स ऑफ Leverkusen, जो यहाँ पे प्रेजेंट है, तो ऑब्वियसली इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स प्रेजेंट होगा. डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स में एक सेल का नाम क्या है? इपिथेलियल सेल. ये इपिथेलियल सेल इज नन अदर देन दैट म्यूकस नेक्स्ट सेल, इट विल रिलीज व्हाट? म्यूकस. ठीक है, सेकेंड क्या प्रेजेंट है? सेकेंड इसमें प्रेजेंट है पेनेथ सेल, which is also called as Davidoff's, Davidoff cell. ठीक है, और ये जो Paneth cell या Davidoff cell है, ये दो secretion देता है, ठीक है, it secretes certain enzymes, कुछ कुछ enzymes ये secrete करेगा, plus it secretes क्या बोलते हैं इसको, मतलब ये it will secrete some proteins which is going to check the bacterial population of the small intestine. That means if any bacteria reaches the small intestine, then the secretion of Paneth cell can kill that particular bacteria or that particular organism. Okay, so Paneth cell, you can write Paneth cell secretes granzymes, okay, which kills the bacteria present in the lumen of SI, small intestine ka ल्यूमेन में अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट है, तो उसको मारने में ये क्या करेगा? हेल्प करेगा. तीसरा जो सेल है, दैट इज नन अदर देन द सेल जो हम लोग को मिला है ऑलरेडी, अर्जेंटाफिन सेल. तो अर्जेंटाफिन सेल्स हम लोग को पता है ये क्या करेगा, कुछ कुछ हॉर्मोन्स का रिलीज करेगा. क्या हॉर्मोन्स रिलीज करेगा, वो हम लोग बाद में पढ़ेंगे. सो बेसिकली मैंने ये ड्रॉ मैंने इसलिए किया है, सो दैट आई कुड एक्सप्लेन यू That mucosa जो लेयर है, ये mucosa लेयर में ही ये सब चीज प्रेजेंट है, जो भी कैरेक्टर अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया है. म्यूकोसा इज द लेयर विच विल हैव द फोल्ड्स प्रेजेंट, जिसका नाम ये होगा,
mucosa is the layer which will have the absorptive cells present, जिसको हम लोग ये बुलाते हैं. Mucosa is the layer which will have a multicellular gland present, जिसको हम लोग ये बुलाते हैं. Mucosa will also bear some unicellular gland, वो तो uniformly present होता है throughout the alimentary canal, है ना. So यहाँ पे अगर हम लोग ऐसे करके लिखें, ठीक है, फिर से ये वाला मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है. तो आई होप ये समझ में आया है. तुम लोग वीडियो जूम करके जहाँ पे भी जो नोट बनाना है बना सकते हो. फिजियोलॉजी में अभी आई कांट ऐसे एक्सप्लेन करते रहना पड़ेगा, तो बीच बीच में मिटाना भी पड़ेगा, ठीक है. तो जो म्यूकोसा है वो म्यूकोसा बियर्स यूनिसेलुलर ग्लैंड ऑल्सो, और ये यूनिसेलुलर ग्लैंड जो है ये नन अदर देन म्यूकस नेक सेल है. MN सेल माने म्यूकस नेक सेल. तो ये जो भी अभी डिस्कस किया ये सारा म्यूकोसा लेयर, जो इनर मोस्ट लेयर ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन है म्यूकोसा, उस म्यूकोसा का ही प्रॉपर्टीज है, एंटिटीज है, पार्ट्स है, ठीक है. फर्स्ट पार्ट प्रेजेंस ऑफ फोल्ड्स, सेकंड पार्ट प्रेजेंस ऑफ एब्जॉर्प्टिव सेल, थर्ड पार्ट प्रेजेंस ऑफ मल्टीसेलुलर ग्लैंड, फोर्थ पार्ट म्यूकोसा ऑल्सो हैज यूनिसेलुलर ग्लैंड प्रेजेंट ऑन इट. स्टोमक में भी या ओसोफेगस में भी जो हम लोग को यूनिसेलुलर ग्लैंड मिला, ठीक है ना, पूरा एलिमेंट्री कैनल का देयर आर फोर लेयर्स प्रेजेंट इन द वॉल ऑफ द एलिमेंट्री कैनल, है ना. तो दीज आर द फोर लेयर्स. कहीं कहीं पे एक लेयर कम है, कहीं पे एक लेयर ज्यादा है, वो अलग बात है, वो अभी बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे आफ्टर कंप्लीटिंग लार्ज इंटेस्टाइन. बट द पॉइंट इज पूरे एलिमेंट्री कैनल में जो वॉल ऑफ द एलिमेंट्री कैनल होगा स्टार्टिंग फ्रॉम द ओसोफेगस टिल एनस, वो जो वॉल होगा उस वॉल में ये चार लेयर प्रेजेंट होगा ही होगा, ठीक है, मोस्ट ऑफ द प्लेसेस में प्रेजेंट है. नाउ As I am saying, ये जो unicellular gland है, ये uniformly throughout the elementary canal ये present है, ठीक है ना? तो कौन से layer पे present है? ये जो glands है, चाहे multicellular हो या unicellular हो, ये glands कहाँ present होता है? कौन से layer में present होता है? All these glands, चाहे unicellular हो या multicellular हो, these glands will be present on the mucosa layer. चाहे वो esophagus का unicellular gland क्यों ना हो, वो esophagus का mucosa में present है. चाहे वो स्टोमक का यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर ग्लैंड क्यों ना हो, जो हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है, वो भी स्टोमक के म्यूकोसा लेयर में प्रेजेंट है. चाहे स्मॉल इंटेस्टाइन का मल्टीसेलुलर एंड यूनिसेलुलर ग्लैंड क्यों ना हो, वो भी कहां प्रेजेंट है, म्यूकोसा में प्रेजेंट है. सो ऑल द ग्लैंड्स व्हिच आर प्रेजेंट विद इन द एलिमेंट्री कैनल विल बी फाउंडेड ऑन व्हाट लेयर, ऑन द म्यूकोसा लेयर, एक्सेप्ट फॉर वन. और उस ग्लैंड को हम लोग क्या बुलाते हैं, उस ग्लैंड को हम लोग बुलाते हैं ब्रूनर्स ग्लैंड. और ये जो ब्रूनर्स ग्लैंड है, ये ब्रूनर्स ग्लैंड इज द ओनली ग्लैंड मल्टीसेलुलर ग्लैंड है ये, फाउंड कहां पे, कहां पाया जाता है, फाउंड ऑन द सब म्यूकोसा लेयर ऑफ डुओडेनम. अभी हम लोगों ने स्मॉल इंटेस्टाइन का थ्री पार्ट्स के बारे में बोला, डुओडेनम, जेजुनम, इलियम. सो डुओडेनम रीजन का जो सबम्यूकोसा लेयर होगा, दैट इज द ओनली पोर्शन इन द एंटायर एलिमेंट्री कैनल कि सबम्यूकोसा के लेयर में कोई ग्लैंड प्रेजेंट है, बाकी जितना भी ग्लैंड विद इन द एलिमेंट्री कैनल प्रेजेंट है, सारा का सारा म्यूकोसा में प्रेजेंट है. सिर्फ डुओडेनम के रीजन में सब म्यूकोसा के लेवल पे भी एक ग्लैंड प्रेजेंट है. अभी डुओडेनम का जो म्यूकोसा होगा उसमें यूनिसेलुलर ग्लैंड होगा, लेकिन डुओडेनम का जो सब म्यूकोसा होगा उसमें ब्रूनर्स ग्लैंड भी प्रेजेंट होगा. लेकिन जो जेजुनम एंड इलियम का सब म्यूकोसा होगा वहां पे कुछ भी प्रेजेंट नहीं है, वहां पे जेजुनम एंड इलियम का जो म्यूकोसा होगा उस म्यूकोसा में हम लोग को क्रिप्स ऑफ लिवर बोन मिलेगा, यूनिसेलुलर ग्लैंड मिलेगा. लेकिन डुओडेनम का जो म्यूकोसा है उसमें हम लोग को यूनिसेलुलर ग्लैंड मिलेगा एंड सब म्यूकोसा में हम लोगों को ब्रूनर्स ग्लैंड भी मिलेगा, ठीक है. सो आई होप ये प्रॉपर्टीज तुम लोग को समझ में आ रहा है. 1, 2, 3, 4, दिस फोर वेर द प्रॉपर्टीज ऑफ द म्यूकोसा ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन. दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ द सब म्यूकोसा ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है. एंड जो भी मैंने बोला है आई होप समझ में आया है. अब जो लिखा है उसका नोट बना लो, क्योंकि फिर से मैं मिटाने वाला हूं एंड इसमें फिर से कुछ और भी डिस्कस करना है. सो ये लिख लो, पॉज करके, ठीक है. सो अभी मैं फिर से ये ऊपर का पोर्शन थोड़ा मिटाऊंगा, क्योंकि यहां पे कुछ और डिस्कस करना है. डिस्कस ये करना है कि ये जो म्यूकोसा एंड सब म्यूकोसा देख रहे हो,
इनके बीच में थोड़ा सा एक गैप दिखाई दे रहा है। ये जो गैप है, इस गैप में हम लोग को क्या मिलेगा, इस तरीके का हम लोग को कुछ कुछ पैचेस मिलेगा, ठीक है। इस तरीके का हम लोग को कुछ कुछ पैचेस मिलेगा। पैचेस माने सम टिश्यू गॉट एक्युमुलेटेड टू फॉर्म अ काइंड ऑफ अ कलेक्टिव, है ना। कुछ कुछ टिश्यू एक साथ मिलके एक कलेक्टिव माउंट, एक कलेक्टिव माउंट के जैसा प्रोडक्शन कर रहा है, जिसको हम लोग पैचेस यहाँ पे बुला रहे हैं। ये जो दिखाई दे रहा है पैचेस, इन पैचेस को हम लोग क्या बुलाते हैं, दिस पैचेस आर कॉल्ड एज पेयर्स पैचेस, ठीक है। एंड दिस पेयर्स पैचेस आर बेसिकली क्या है, ये है माउंट ऑफ लिम्फोइड टिश्यू, ठीक है। लिम्फोइड टिश्यू, दिस आर माउंट ऑफ लिम्फोइड टिश्यू, ठीक है, which produces what, which produces some bactericidal and bacteria killing proteins and checks, or hum log likh sakte hain monitors, checks or monitors the population of bacteria, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि small intestine का sub mucosa and mucosa के बीच में there will be present some patches at regular interval, patches at regular interval, and these patches are called as pairs patches। और ये जो pairs patches है, ये कुछ lymphoid tissue, ठीक है, lymphoid tissue के एक्युमुलेशन से बना है। और ये लिम्फोइड टिश्यू जो है, ये कुछ ऐसा प्रोटीन्स प्रोड्यूस करता है जो पेनेट सेल का ग्रेंजाइम के साथ मिलके स्मॉल इंटेस्टाइन का जो बैक्टीरिया है उस बैक्टीरियल पॉपुलेशन को चेक में रखेगा, ज्यादा ग्रो होने नहीं देगा, अनवांटेड बैड बैक्टीरिया को मार देगा, ठीक है। इस तरीके से इट विल चेक द पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है। ये जो पेयर्स पैचेस है, ये पेयर्स पैचेस आर ऑल्सो कॉल्ड एज गॉल्ट। गॉल्ट का माने है, फुल फॉर्म है गार्ड एसोसिएटेड लिम्फोइड टिश्यू, ठीक है। इसको हम लोग बुलाते हैं गार्ड एसोसिएटेड लिम्फोइड टिश्यू, जो गॉल्ट यहां पे मैंने लिखा है, ठीक है। और यहां पे साइड में मैं लिख देता हूं, ये है प्रेजेंट बिटवीन साब एम माने साब म्यूकोसा एंड म्यूकोसा ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, एट रेगुलर इंटरवल्स, ठीक है, एट रेगुलर इंटरवल्स दे आर प्रेजेंट। अब इसमें, ठीक है, इसमें हम लोग को क्या मिलेगा कि पेयर्स पैचेस becomes bigger patches, pairs patches become bigger patches at the ileum region, ठीक है। तो जब ये patches ileum region के तरफ पहुंचेगा, तो ileum region का जो sub mucosa and mucosa होगा, उसके बीच में जो ये patches होगा, ये बड़ा बड़ा होगा, मतलब duodenum और jejunum में जो patches होगा उनका साइज छोटा छोटा होगा। जैसे ही ये पैचेस इलियम के रीजन में जो पैचेस होगा वो सब बड़ा बड़ा होगा, ठीक है। तो ये याद रखना, पेयर्स पैचेस बिकम्स बिगर पैचेस एट द इलियम रीजन, ठीक है। सो आई होप ये वाला पोर्शन समझ में आया है। एंड क्वेश्चन अगर पूछे कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर अगर कोई बैक्टीरिया पहुंच गया, तो उस बैक्टीरिया का किलिंग कौन करेगा, दो करेगा, पेनेट सेल भी करेगा, ठीक है। एज वेल एज पेनेट सेल के साथ साथ देयर इज अनदर थिंग व्हिच विल आल्सो help in removal of those bacteria or maintaining a balance of the bacterial population, that is the pairs patches or the lymphoid patches which is present between the submucosa and mucosa, ठीक है। So this was the discussion of our small intestine. Now we know that the last part of small intestine is what, ileum, and ileum will now open into what, large intestine. Large intestine का जो first part है उसको हम लोग क्या बुलाते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट को हम लोग बुलाते हैं सीका। सो द लास्ट पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन विल ओपन इनटू द फर्स्ट पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन, एंड
जैसे कि स्टोमक एंड डुओडेनम के बीच में एक वेल्व था, पाइलोरिक स्फिंक्टर, वैसे स्फिंक्टर था, वैसे इलियम एंड सिकम के बीच में भी एक वेल्व होगा, और इस वेल्व को हम लोग क्या बुलाते हैं, वी कॉल इट इलियो सिकल वेल्व, व्हिच विल चेक द बैक फ्लो ऑफ द फूड. ठीक है, योर नेम लिख रहा हूँ, व्हिच विल चेक द बैक फ्लो ऑफ द फूड. माने इलियम से एक बार अगर फूड निकल के सिकम में चला गया तो सिकम से वापस वो फूड नहीं आ सकता है इन टू द इलियम, एंड हु विल चेक दिस, इलियोसिकल वेल्व इज गोइंग टू चेक दिस. सो यू कैन से द इलियम ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन ओपन्स इन टू द सिकम ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन वाया इलियोसिकल वेल्व. ठीक है, तो ये रहा था हमारा डिस्कशन ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन. नाउ वी विल मूव इन टू द लार्ज इंटेस्टाइन. ओके, मेक नोट्स. तो यहाँ पे अभी लार्ज इंटेस्टाइन डिस्कस कर रहे हैं. लार्ज इंटेस्टाइन में बोला जा रहा है सिकम पहला पोर्शन, कोलोन सेकंड पोर्शन, थर्ड पोर्शन, रेक्टम. तो सिकम जो है इट्स अ स्मॉल ब्लाइंड सैक व्हिच होस्ट सम सिंबायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म. तो सिंबायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म सिकम में थोड़ा बहुत होता है, मेनली सिंबायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म आर प्रेजेंट इन द कोलोन. ओके, कोलोन का एक और इंपॉर्टेंस ये है कि कोलोन इट हैज सेगमेंटेड अपीयरेंस. ठीक है, सेगमेंटेड अपीयरेंस है कॉलोन में, उसके बारे में बाद में बात करेंगे. मीटा कुछ मिटाना पड़ेगा बिकॉज उसको डायग्राम में समझना पड़ेगा. अच्छा, तो सिंबायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो सिकम एंड कॉलोन में है उसका सिग्निफिकेंस क्या है. सिंबायोटिक रिलेशनशिप पढ़ा है तुम लोगों ने, वेयर बोथ द ऑर्गेनिज्म गेट्स बेनिफिटेड. सो इकोलाई इज वन ऑफ सच सिंबायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म. इकोलाई क्या करता है, इट फीड्स ऑन आवर अनडाइजेस्टेड अनएब्जॉर्ब्ड फूड. ठीक है, हमारा स्टोमक एंड स्मॉल इंटेस्टाइन में जो फूड डाइजेस्ट एंड एब्जॉर्ब नहीं होता है वो फूड जैसे ही सिकम में आ जाएगा, और उस फूड के साथ हमारा कोई रिश्ता नहीं है. एक बार फूड इलियम को क्रॉस करके इट कम्स इनटू द सिकम, देन वी हैव नो रिलेशन विद दैट फूड. दैट फूड विल नॉट बी एनी बेनिफिशियल फॉर अस. दैट फूड विल बी कंसिडर्ड एज फिकल मैटर. इट शुड गो आउट फ्रॉम आवर गट. ओके, उस फिकल मैटर पे जिससे हमारा कोई रिश्ता नहीं है, जिसको हम लोग ना और डाइजेस्ट करेंगे ना कुछ उससे एब्जॉर्ब करेंगे, उस फिकल मैटर को अगर ये इकोलाई खा ले तो हमारा कोई लॉस नहीं है. And in return, this E. coli will produce four vitamins: thiamine, riboflavin, cyanocobalamin, vitamin K. Okay, B1, which is also called as thiamine, B2, riboflavin, B12, cyanocobalamin, and vitamin K. So four vitamins, important vitamins, will be produced by this E. coli, and our body will absorb that vitamin. Our large intestine will absorb that vitamin. Large intestine can absorb medicines, minerals, सम सॉल्ट्स एंड वाटर. ठीक है, मिनरल्स, विटामिन्स, सॉल्ट्स, वाटर, ये सब हमारा लार्ज इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब कर सकता है. ठीक है ना, तो एब्जॉर्ब कर सकता है लेकिन कोई फूड मटेरियल एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, ये सब एब्जॉर्ब कर सकता है. ठीक है, तो ये विटामिन जो इकोलाई बनाएगा, ठीक है, वो हम लोग को मिलेगा. तो हम लोग क्या हो रहे हैं, हम लोग भी बेनिफिट हो रहे हैं, इकोलाई भी बेनिफिट हो रहा है. ठीक है, तो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप. सिकम का लेंथ है ये, विड्थ है ये. सिकम से सिकम ऑल्सो गिव्स राइज टू अ फिंगर लाइक ट्यूबुलर प्रोजेक्शन कॉल्ड वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, व्हिच इज अ वेस्टिजियल ऑर्गेन. वेस्टिजियल ऑर्गेन का मतलब है द ऑर्गेन व्हिच वाज वंस फंक्शनल इन आवर एंसेस्टर्स बट इट इज नॉट फंक्शनल टूडे इन आवर बॉडी. ठीक है, जैसे कि ये जो वेस्टिजियल ऑर्गेन है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ये हमारे एंसेस्टर्स में प्रेजेंट रहा होगा व्हेन आवर एंसेस्टर्स यूज टू ईट रॉ लीव्स. ठीक है, रॉ लीव्स, रॉ ग्रासेस, ये सब जब हमारा एंसेस्टर्स कोई खा लेता था तब हमारे एंसेस्टर्स का जो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स था वो वेस्टिजियल नहीं था, वो फंक्शनल था. क्यों? क्योंकि इस वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स के अंदर प्रेजेंट था सेलुलोलाइटिक बैक्टीरिया. ठीक है, देखो ये चीज को समझो, मैमल्स जो है, मैमल्स के पास सेलुलोज डाइजेस्ट करने का एबिलिटी नहीं है. ठीक है, आज अगर हम लोग ग्रास रॉ खा ले हमारा पेट खराब हो जाएगा, क्योंकि रॉ ग्रास में, रॉ लीव्स में सेलुलोज प्रेजेंट होता है. ठीक है, और उसको डाइजेस्ट करने का एंजाइम हमारा बॉडी नहीं बनाता है. ठीक है, मैमल्स का बॉडी नहीं बनाता है. तो नाउ यू माइट बी थिंकिंग, सर मैमल का बॉडी नहीं बनाता है तो हर्बीवोर मैमल्स कैसे डायरेक्ट ग्रास खा के उसको डाइजेस्ट कर सकता है? क्योंकि हर्बीवोर्स एनिमल के गट में कुछ बैक्टीरिया प्रेजेंट है जो बैक्टीरिया सेलुलोज को डाइजेस्ट करने में मदद करता है. ठीक है ना, तो वैसे ही जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जो लोग रॉ ग्रास खाते थे, रॉ लीव्स खाते थे, उनका वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स फंक्शनल था, और इस वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स के अंदर प्रेजेंट था
some cellulolytic माने cellulose breaking bacteria, cellulolytic bacteria present था जो raw leaves, raw grass का cellulose को break करने में मदद करता है। तो तुम लोग अभी सोच रहे हो सर हम लोग आज भी तो घास खाते हैं, हाक बना के हाक बना के हम लोग खाते हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल खाते हैं, तो वो कैसे डाइजेस्ट करते हैं? क्योंकि उसको हम लोग पका के खाते हैं। जब उसको हम लोग पका के खाएंगे तो सेलुलोस विल गेट ब्रोकन डाउन बाय द हीट, ओके, इट विल गेट ब्रोकन डाउन इनटू स्टार्च और समथिंग एल्स एंड दैट कैन बी डाइजेस्टेड बाय आवर बॉडी, बट सेलुलोस को डाइजेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे बॉडी में सेलुलेज, दैट इज सेलुलोस डाइजेस्टिंग एंजाइम, वो नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। तो आज हम लोग रॉ ग्रास तो खा नहीं रहे हैं, जो भी खाते हैं पका के खाते हैं, ठीक है ना। तो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स के अंदर जो बैक्टीरिया रहता था सेलुलोलाइटिक बैक्टीरिया, उसका भी कोई जरूरत नहीं है, तो वो बैक्टीरिया भी चला गया और धीरे धीरे ये वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स भी हमारे बॉडी से जा रहा है, ठीक है ना। इसलिए इसको वेस्टिजियल ऑर्गेन बोला है, द ऑर्गेन विच इज वंस फंक्शनल इन आवर एंसेस्टर बट करेंटली इट इज इन द प्रोसेस ऑफ गेटिंग डिसइंटीग्रेटेड और लाइक इट विल गो अवे, ठीक है। इट इज बिकमिंग नॉन, इट इज ऑलरेडी नॉन फंक्शनल एंड इसका साइज जो है वो धीरे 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 डिजेनरेट हो रहा है, ठीक है। Colon, it is the longest part of large intestine, about 50 centimeter approx, hosts E. coli mainly, symbiotic bacteria mainly इसके अंदर रहता है। It has segmented appearance, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, as I told you, अभी बात करेंगे diagram बना के। Rectum, last part, 14 to 18 centimeter in length, last part of alimentary canal, it is the storage site of fecal matter, हमारा पोटी इसमें store होता है, and time to time हमारा bowel movement generate होता है, माने पोटी लगने का feeling, उसको bowel movement बोलते हैं, तब हम लोग जाके पोटी घर में पोटी करते हैं, ठीक है। अच्छा, इट ओपन्स आउटसाइड थ्रू दी एनस, ठीक है, एनस समझ में तो आता ही होगा। अच्छा, अब ये सेगमेंटेड अपीयरेंस का क्या झोल है, ये बात याद रखना कि सेगमेंटेड अपीयरेंस इन तीनों में सिर्फ कॉलोन में ही दिखाई देता है। एंड ये सेगमेंटेड अपीयरेंस बेसिकली क्या है ये अभी डिस्कस करेंगे, ये नोट बना लो। हाँ, सेगमेंटेड अपीयरेंस क्या है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, बेसिकली जब तुम लोगों ने एलिमेंट्री कैनल का डायग्राम बनाया था, सो हम लोग ऐसे करते हैं ना, छोटा छोटा कर रहा हूं, ये स्टोमाक, ठीक है, स्टोमाक आके ऐसे करके ऐसे यहां पे हम लोग ऐसे डायग्राम बनाते हैं, ऐसे करते थे, और यहाँ बीच बीच का जो जगह है, बीच के जगह में हम लोग ऐसे खिचड़ी के जैसा ऐसे पाइप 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 ऐसे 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 पाइप के जैसा स्ट्रक्चर हम लोग ऐसे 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 ड्रॉ करते थे, है ना, ऐसे ड्रॉ करते थे। तो बेसिकली ये जो बीच का जो है वो है क्या, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्टोमक इज ओपनिंग इनटू स्मॉल इंटेस्टाइन विल ओपन इनटू सीकम, जो यहाँ पे हम लोग को दिखाई नहीं देता, और ये जो चीज हम लोग को दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये है कोलोन, क्यों, क्योंकि इसमें है सेगमेंटेड अपीयरेंस। बाकी देखो ना, स्टोमक में सेगमेंटेड अपीयरेंस है विजिबल, ना स्मॉल इंटेस्टाइन में सेगमेंटेड अपीयरेंस विजिबल है, ना रेक्टम में है ना सिकम में है, सेगमेंटेड अपीयरेंस इज ओनली सीन इन कोलोन। सो दिस पोर्शन व्हिच हैज दिस सेगमेंट जैसा लग रहा है कि नहीं, दिस इज कोलोन, ओके। एंड हाउ कम दिस कोलोन हैज दिस सेगमेंटेड अपीयरेंस प्रेजेंट, ये जो सेगमेंटेड अपीयरेंस हम लोग को दिखाई दे रहा है, ये सेगमेंटेड अपीयरेंस को अपन लोग क्या बुलाते हैं, इसको अपन लोग बुलाते हैं होस्ट्रा। सो सेगमेंटेड अपीयरेंस इज कॉल्ड एज होस्ट्रा, एंड व्हाई दिस सेगमेंटेड अपीयरेंस इज प्रेजेंट, बिकॉज इसको भी अगर मैं जूम करूं, ये जो वाल है इसको भी मैं अगर जूम करूं, तो मेरे को ये वाल में क्या दिखाई देगा, सेम दिखाई देगा, क्या दिखाई देगा, जो सबसे बाहर का लेयर है वो क्या होगा, सेरोसा, बीच का लेयर मस्कुलरिस लेयर, फिर एक लेयर आ जाएगा जो होगा क्या, सब म्यूकोसा, एंड देन देयर विल बी अनदर लेयर व्हिच इज म्यूकोसा, ठीक है। अब हम लोग क्या देखेंगे, ये जो मस्कुलरिस लेयर एंड सेरोसा है, इन दोनों के बीच में, मस्कुलरिस एंड सेरोसा के बीच में हम लोग क्या देखेंगे, कुछ कुछ फैट फील्ड स्पेसेस आर देयर,
ठीक है. सो इन बिटवीन द मस्कुलरिस लेयर ऑफ कॉलोन एंड द सेरोसा ऑफ कॉलोन देयर इज प्रेजेंट सम फैट फिल्ड स्पेसेस एंड ड्यू टू दैट फैट फिल्ड स्पेसेस दिस पोर्शन गेट्स दिस एलिवेशन. ये जो एलिवेटेड है, ये जो समझ में आ रहा है ना, ये एलिवेशन जो है वो क्यों है, क्योंकि इस रीजन का मान लेते हैं ये सेरोसा है और सेरोसा के यहाँ पे इस तरीके का कुछ फैट फिल्ड प्रोजेक्शन है, उसके नीचे ये है मस्कुलरिस लेयर, ये है सब म्यूकोसा, ये है म्यूकोसा. तो बेसिकली मस्कुलरिस लेयर एंड सेरोसा के बीच में क्या आ गया है, कुछ फैट फिल्ड प्रोजेक्शन आ गया कि नहीं. तो ये फैट फील्ड प्रोजेक्शन जो है, ये फैट फील्ड प्रोजेक्शन को हम लोग क्या बुलाते हैं, दिस फैट फील्ड प्रोजेक्शन आर कॉल्ड एज ओमेंटल अपेंडिसेस, अपेंडाइसिस, ओमेंटल अपेंडाइसिस बुला सकते हो, ठीक है, OMENTAL APPENDICES, और यू कैन ऑल्सो कॉल दिस एज इपिप्लोइक अपेंडेजेस. नाम थोड़ा खतरा है, लेकिन खतरा नाम जानने से ही खतरा रिजल्ट कर पाओगे, है ना. तो आई होप यू अंडरस्टूड कि कॉलोन इज द ओनली रीजन ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन और यू कैन से एंटायर एलिमेंट्री कैनल व्हिच हैज सेगमेंटेड अपीयरेंस ऑन द आउटसाइड. ठीक है, इनसाइड में तो हम लोगों को म्यूकोसा में फोल्ड, स्टोमक में भी मिला है रागी, स्मॉल इंटेस्टाइन में भी मिला है फोल्ड्स ऑफ कैरकरिंग, लेकिन आउटसाइड सेरोसा के लेवल पे, सेरोसा के लेवल पे जो आउटर मोस्ट लेयर है उसके लेवल पे प्रोजेक्शंस आना, उसके लेवल पे फोल्डिंग का पैटर्न आना, वो हम लोग सिर्फ कॉलोन में देखेंगे. एंड काय को देखेंगे, काय को होस्ट्रा देखेंगे, काय को सेगमेंटेड अपीयरेंस देखेंगे, क्योंकि सेरोसा एंड मस्कुलरिस लेयर के बीच में कुछ फैट फील्ड प्रोजेक्शंस प्रेजेंट है व्हिच आर कॉल्ड एज दिस एंड ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दिस दिस काइंड ऑफ प्रोजेक्शंस या दिस काइंड ऑफ सेगमेंटेड अपीयरेंस कम्स इनटू द कॉलोन. ओके, सो ये पॉइंट को भी अभी एड करना है, ठीक है. सो मेक नोट्स. तो यहाँ पे एलिमेंट्री कैनल का जो एक पैटर्न में डिस्कशन करना था वो तो खलास खत्म, क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन डिस्कस कर लिया. नाउ वी आर इनटू द हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनल, ठीक है. तो हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनल जो ऑलरेडी हम लोग स्मॉल इंटेस्टाइन में बात कर चुके हैं, हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनल मीन्स द लेयर्स ऑफ एलिमेंट्री कैनल एंड इट इज मेड अप ऑफ व्हाट थिंग्स, दैट इज व्हाट वी आर डिस्कसिंग. सो इफ वी कट द एलिमेंट्री कैनल, सपोज अभी तक हम लोग एलिमेंट्री कैनल को ऐसे ऐसे ड्रॉ कर रहे थे ना, यहाँ पे देखो ऐसे पाइप टाइप, अभी मैंने इसको ऐसे काट दिया, काट के बोले मैं ऐसे देख रहा हूँ ऐसे, ठीक है ना. तो मैंने इस एलिमेंट्री कैनल को ऐसे काट दिया, काट के आई एम लुकिंग लाइक दिस. तो ये एलिमेंट्री कैनल मुझे कैसा दिखाई देगा, ऐसा दिखाई देगा, सेंटर में होगा क्या, ल्यूमेन. ओके, तो बाहर से स्टार्ट करते हैं, देखो आउटर मोस्ट लेयर सेरोसा, अंदर का ये लेयर और ये लेयर, ये दोनों कलेक्टिवली मस्कुलरिस लेयर है. ये लेयर देखो क्या है, मेड अप ऑफ सर्कुलर मसल, आउटर सर्कुलर मसल, इनर लॉन्गिट्यूडनल मसल. सो दिस टू लेयर्स आर कलेक्टिवली मस्कुलरिस लेयर. लॉन्गिट्यूडनल मसल का अंदर का जो लेयर है दिस इज सब म्यूकोसा, सब म्यूकोसा के अंदर का जो लेयर है वो है म्यूकोसा, और म्यूकोसा में देखो इस तरीके का फोल्ड्स भी प्रेजेंट है, क्योंकि स्टोमक एंड इंटेस्टाइन में देयर आर फोल्ड्स प्रेजेंट वी नो, एंड सेंटर में है ल्यूमेन. ओके, सो वी नाउ वी विल डिस्कस अबाउट ईच ऑफ दिस लेयर्स. सेरोसा आउटर मोस्ट लेयर मेड अप ऑफ थिन मेसोथेलियम, इपिथेलियल टिश्यू में मैंने बोला था कि नहीं, इपिथेलियल टिश्यू कैन बी मेड बाय एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म, है ना. तो मेसोडर्म इज फॉर्मिंग सेरोसा, तो सेरोसा को इसलिए हम लोगों ने क्या बोला है, मेसोथेलियम, दैट मींस इपिथेलियम मेड अप ऑफ मेसोडर्म. ओके, सेरोसा में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, इट इज एब्सेंट इन द अपर पार्ट ऑफ ओसोवेगस. सो अपर पार्ट ऑफ ओसोवेगस विल हैव ओनली थ्री लेयर्स, मस्कुलरिस लेयर, सब म्यूकोसा, म्यूकोसा. ओके, फ्रॉम द लोअर पार्ट ऑफ ओसोवेगस द फोर लेयर्स विल स्टार्ट, सेरोसा, मस्कुलरिस लेयर, सब म्यूकोसा, म्यूकोसा. ठीक है, नेक्स्ट है नंबर टू, मस्कुलरिस लेयर. मस्कुलरिस लेयर में क्या बोला है, इट इज मेड अप ऑफ SM, SM माने स्मूथ मसल, इट इज मेड अप ऑफ स्मूथ मसल, कंप्राइजेस वन बैंड या फिर वन लेयर ऑफ सर्कुलर मसल एंड वन बैंड ऑफ लॉन्गिट्यूडनल मसल. तो तुम लोग यहाँ पे ये लिख सकते हो, वन बैंड ऑफ आउटर सर्कुलर मसल, वन बैंड ऑफ इनर, इनर यहाँ पे इनर लॉन्गिट्यूडनल मसल, एक्सेप्ट कुछ कुछ एक्सेप्शन इसमें भी है, जैसे सेरोसा में एक्सेप्शन है, इसमें भी है, क्या है, एक्सेप्ट इन कॉलोन, कॉलोन में वन बैंड ऑफ सर्कुलर मसल प्रेजेंट है एंड थ्री बैंड ऑफ लॉन्गिट्यूडनल मसल प्रेजेंट है इन कॉलोन. ये जो थ्री बैंड ऑफ लॉन्गिट्यूडनल मसल कॉलोन में प्रेजेंट है, ये बिकॉज ये एक हटके फीचर है, बिकॉज हर जगह वन बैंड है,
कॉलन में थ्री बैंड ऑफ लॉन्गिट्यूडिनल मसल है, इसलिए कॉलन का जो ये थ्री बैंड ऑफ लॉन्गिट्यूडिनल मसल है इसको हम लोग क्या बुलाते हैं, कॉलन के थ्री बैंड ऑफ लॉन्गिट्यूडिनल मसल को हम लोग बुलाते हैं टीनिए कॉली, COLI. Tinea coli is the name that we have given to the three band of longitudinal muscle present in the colon. Okay. Except in stomach. Stomach में भी exception है. क्या है? Stomach में one band of circular muscle है. बीच में one band of oblique muscle है. और फिर one band of longitudinal muscle है. ठीक है ना? तो three types of smooth muscles are present in the stomach. जबकि colon में two types of smooth muscle ही है. लेकिन layers एक का ज़्यादा है. ठीक है, यहाँ पे लेयर सिंगल सिंगल है लेकिन सर्कुलर एंड लॉन्गिट्यूडिनल के बीच में एक ऑब्लिक मसल का भी लेयर आ जाता है स्टोमक में. सब म्यूकोसा फॉर्मड ऑफ लूज कनेक्टिव टिश्यू एरियोलर एडिपोस हेंस कंटेनिंग लूज कनेक्टिव टिश्यू विल हैव हाईएस्ट इंटरसेलुलर स्पेसेस. दो सेल के बीच का जो स्पेस है वो सबसे हाईएस्ट होगा लूज कनेक्टिव टिश्यू में. और उन स्पेसेस से रन करेगा कौन? ब्लड वेसल, नर्व्स, लिम्फ वेसल. इन डुओडेनम इट ऑल्सो हैज ब्रूनर्स ग्लैंड प्रेजेंट. ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया है. अब म्यूकोसा का डिस्कशन कर लेते हैं. ठीक है, सो इसका ये जो अभी लिखा है इसका नोट बना लो. सो यहाँ पे म्यूकोसा का डिस्कशन किया है. द फोर्थ लेयर इनरमोस्ट लेयर ऑफ एलिमेंट्री कैनल. इट कंटेन्स विलास प्रोजेक्शन इन स्मॉल इंटेस्टाइन. ब्रैकेट में लिखना मेनली. ठीक है, विलास प्रोजेक्शन मेनली स्मॉल इंटेस्टाइन में है बिकॉज स्मॉल इंटेस्टाइन इज द चीफ साइट ऑफ एब्जॉर्प्शन विच इज सप्लाइड बाय ब्लड वेसल्स. ऑब्वियसली एब्जॉर्ब करके ब्लड में डालेगा तो विलास प्रोजेक्शन के ठीक पीछे देयर हैज टू बी सम ब्लड वेसल्स प्रेजेंट जिसमें वो न्यूट्रिएंट्स जाएगा. ठीक है, ब्लड वेसल्स जिसको हम लोग क्या बुलाते हैं, मेसेंटेरिक कैपिलरीज. ब्लड वेसल्स को जो विलास प्रोजेक्शन के पीछे है कॉल्ड एज मेसेंटेरिक कैपिलरीज. एज वेल एज लिम्फेटिक वेसल भी प्रेजेंट है टू कैरी फैट. इंपॉर्टेंटली फैट को कैरी करने के लिए कॉल्ड लैक्टियल्स. तो ये याद रखना स्मॉल इंटेस्टाइन का जो विलस प्रोजेक्शन है उसके पीछे देयर इज प्रेजेंट सम ब्लड कैपिलरीज कॉल्ड एज मेसेंटेरिक कैपिलरीज एंड देयर आर प्रेजेंट सम लिम्फेटिक वेसल कॉल्ड एज लैक्टियल्स. ओके, म्यूकोसा जो लेयर है ये अपने में ही थ्री सब लेयर्स में डिवाइडेड है. दैट मींस साब म्यूकोसा जो है ये जो साब म्यूकोसा हम लोगों ने ड्रॉ किया है साब म्यूकोसा उसके बाद ये म्यूकोसा तीन लेयर्स में डिवाइडेड है. तो साब म्यूकोसा के ठीक बाद जो म्यूकोसा का लेयर आएगा वो आएगा क्या, मस्कुलरिस म्यूकोसा मेड अप ऑफ स्मूथ मसल फाइबर. फिर बीच का एक लेयर है जिसको हम लोग बुलाएंगे लेमिना प्रोप्रिया एंड जो सबसे ये फोल्ड्स ल्यूमेन का कॉन्टेक्ट में जो ये फोल्ड्स प्रेजेंट है म्यूकोसा का उसको हम लोग क्या बुलाएंगे, एपिथेलियल म्यूकोसा. बिकॉज वी नो दैट दिस फोल्ड्स आर फॉर्म्ड बाय होम ब्रश बॉर्डर कोलुमनर सेल्स मेनली. ओके, और ग्लैंडुलर कोलुमनर सेल्स आर ऑल्सो देयर. ठीक है, उसके बाद ल्यूमेन, ये देखो ल्यूमेन मैंने लिख के रखा है, ये है ब्लू में जो है वो एपिथेलियल म्यूकोसा, बीच में यू कैन कंसिडर लेमिना प्रोप्रिया एंड स्टार्टिंग में मस्कुलरिस म्यूकोसा. तो लेमिना प्रोप्रिया जो है बीच का जो लेयर है वो बीच का लेयर में क्या बोला जा रहा है, इट कंटेन्स लिम्फेटिक टिश्यू कॉल्ड म्यूकोसा एसोसिएटेड लिम्फेटिक टिश्यू मॉल्ड. और ये याद रखना म्यूकोसा का जो ये तीन लेयर है ये स्टार्टिंग फ्रॉम द ओसोफेगस टिल एनस, स्टार्टिंग फ्रॉम द ओसोफेगस टिल एनस तक ये लेमिना प्रोप्रिया रहेगा और इस लेमिना प्रोप्रिया का लिम्फेटिक टिश्यू रहेगा. और लिम्फेटिक टिश्यू क्या करता है हम लोग को पता है, फॉर्म सम इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स व्हिच चेक्स द बैक्टीरियल पॉपुलेशन. ठीक है, तो म्यूकोसा में जो लिम्फेटिक टिश्यू है वो ओसोफेगस से लेके एनस तक क्या करेगा, प्रोटेक्शन देगा फ्रॉम द बैक्टीरिया. लेकिन स्मॉल इंटेस्टाइन में मॉल्ट प्रोटेक्शन तो देगा ही, पेनेट सेल प्रोटेक्शन तो देगा ही, लेकिन उसके साथ साथ स्मॉल इंटेस्टाइन में सब म्यूकोसा एंड म्यूकोसा के बीच में गॉल्ट भी प्रेजेंट है, गार्ट एसोसिएटेड लिम्फोटिक टिश्यू, तो वो भी प्रोटेक्शन देगा. ठीक है, सो आई होप ये समझ में आया है कि म्यूकोसा जो लेयर है उसमें अपना कुछ लिम्फेटिक पैचेस प्रेजेंट है जिससे वो बैक्टीरियल पॉपुलेशन को मॉनिटर करता रहता है, लेकिन ये थ्रू आउट प्रेजेंट है. जबकि गॉल्ट जो है वो प्रेजेंट है या फिर पेयर्स पैचेस जो है वो प्रेजेंट है ओनली इन द स्मॉल इंटेस्टाइन रीजन. ठीक है, सो आई होप ये समझ में आया है म्यूकोसा का भी. बाकी और लिखा नहीं ये सब कि म्यूकोसा बियर्स फोल्ड्स इन स्टोमक में रागी स्मॉल इंटेस्टाइन में फोल्ड्स ऑफ केरकरिंग ऑलरेडी डिस्कस है. म्यूकोसा बियर्स यूनिसेलुलर ग्लैंड म्यूकस नेक्सेल मल्टीसेलुलर ग्लैंड इन स्टोमक गैस्ट्रिक ग्लैंड मल्टीसेलुलर ग्लैंड इन स्मॉल इंटेस्टाइन क्रिप्स ऑफ लिवर कोन ये सब ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं इसलिए लिखा नहीं है. ठीक है, तो इसका नोट बना लो.
सो यहाँ पे देखो लास्ट आज का लास्ट पार्ट कुछ डिस्कस कर रहा हूँ. लेयर्स ऑफ एलिमेंट्री कैनल मेनली मस्कुलरिस लेयर एंड सब म्यूकोसा. ठीक है, क्योंकि मस्कुलरिस लेयर एंड सब म्यूकोसा में देर आर स्पेस प्रेजेंट बिटवीन दिस सेल्स, है ना, इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट है. जबकि सेरोसा इपिथेलियल लेयर है, म्यूकोसा इपिथेलियल लेयर है, हेंस उनमें जो स्पेसेस है वो काफी कम होगा, है ना, स्पेशली इन द इपिथेलियल म्यूकोसा एंड सेरोसा. तो इन दोनों लेयर में, मस्कुलरिस एंड सबम्यूकोसा के लेयर में हम लोग क्या देखते हैं, कुछ कुछ न्यूरॉन्स इनके थ्रू पास होता है क्योंकि स्पेस है, और वो न्यूरॉन्स एक दूसरे के साथ जुड़ जाता है, जुड़ के एक नेटवर्क, एक मेशवर्क के जैसा प्लेटफॉर्म प्रोड्यूस करता है. ठीक है, हैव सम नेटवर्क ऑफ नर्व फाइबर्स, कुछ कुछ नर्व फाइबर्स एक दूसरे के साथ जुड़ के एक नेटवर्क के जैसा बन जाता है. सपोज एक नर्व फाइबर है, एक नर्व फाइबर, एक नर्व फाइबर, ऐसे ऐसे ऐसे, अब इनमें इंटरकनेक्शन हो जाएगा, ऐसे ऐसे दे आर इंटरकनेक्टेड, दिस नर्व फाइबर्स विल बी इंटरकनेक्टेड. सो हाउ दिस नर्व फाइबर्स आर लुकिंग लाइक, दे आर लुकिंग लाइक व्हाट, अ नेटवर्क, अ मेशवर्क, है ना. तो इसको हम लोग क्या बुला रहे हैं, व्हेन सेवरल नर्व फाइबर्स जॉइंस लाइक दिस इट इज कॉल्ड एज प्लेक्सस. ठीक है, सो एक है मायंटेरिक प्लेक्सस और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज प्लेक्सस ऑफ ऑर्बाक. इट इज प्रेजेंट बिटवीन द सर्कुलर मसल एंड लॉन्गिट्यूडनल मसल, माने मस्कुलरिस लेयर में ये प्लेक्सस प्रेजेंट है. क्या करता है, कंट्रोल्स द पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट ऑफ एलिमेंट्री कैनल. दिस नर्व फाइबर्स, ठीक है, मायंटेरिक प्लेक्सस इज अ नेटवर्क ऑफ नर्व फाइबर प्रेजेंट इन द मस्कुलरिस लेयर. दिस नर्व फाइबर्स विल मैनिपुलेट the movements, the contraction, relaxation of the smooth muscles present in the muscularis layer. And we know that smooth muscle is responsible for providing what? The peristalsis movement in the elementary canal. Okay? Next is Meissner plexus. Meissner plexus kaha present hai? Meissner plexus is also called a submucosal plexus. It is present in the submucosa and it controls the secretion of the digestive glands located within the elementary canal. Mane, unicellular gland, kab mucus dega, kab mucus nahi dega, kaun control karega ye? गैस्ट्रिक ग्लैंड स्टोमक में कब सेक्रेशन देगा, कब बंद करेगा, कौन डिसाइड करेगा ये. स्मॉल इंटेस्टाइन में क्रिप्ट्स ऑफ लिवर बोन कब सेक्रेशन देगा, कब रुका जाएगा, हु विल डिसाइड, मेसनर प्लेक्सस विल डिसाइड. तो यहाँ पे हम लोगों ने काफी कुछ आज डिस्कस कर लिया है. नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सिमिलरली टॉप ऑफ द एलिमेंट्री कैनल से बॉटम तक आएंगे, डिस्कसिंग अबाउट सम ग्लैंड्स विच आर एसोसिएटेड ग्लैंड्स ऑफ एलिमेंट्री कैनल. दैट मीन्स दिस ग्लैंड्स आर नॉट लोकेटेड विद इन द एलिमेंट्री कैनल, they are located in the associated region of the elementary canal, but their secretion plays a pivotal role inside the elementary canal. For example, liver. Liver makes bile. Bile ka kaam kidhar hai? Elementary canal ke andar. Pancreas. Pancreas makes what? Enzymes. Un enzymes ka kaam kidhar hai? Small intestine ke andar. Salivary gland makes saliva. Lekin saliva ka kaam kidhar hai? Inside the oral cavity, buccal cavity. So, we will be discussing about some associated glands of elementary canal. That means these glands are not located within the elementary canal, they are located outside the elementary canal, but their secretion plays a very important role inside the elementary canal or in the digestion or jo bhi processes hota hai elementary canal ke andar, usme help karta hai. Ye hamara next video mein hum log karenge. Aaj ka video I hope samajh mein aaya ho, acche se note ut kar lo. Bye bye.